दोस्तों मेरे पास ये लैपटॉप रिपेयर होने के लिए आया। क्लाइंट की रिक्वेस्ट थी कि ये डेल का जो लैपटॉप है बहुत पुराने वर्जन का है, तो क्या इसमें आप एसएसडी अपग्रेड कर दोगे। मैंने कहा हाँ कर देंगे, देखते हैं सपोर्ट करती है नहीं। तो मैंने इसको ओपन करा और फिर मैंने इसको निकाला। इसकी हार्ड डिस्क तोशिबा की लगी हुई थी इसमें। तो मैंने इसको निकाला, फिर यहाँ पे इसका जो केस था उसके साथ मैंने अटैच करके मैंने लगाया। तो यहाँ पे जो इनकी सक्सेसफुली यहाँ पे जो इनकी हार्ड डिस्क है वो निकल के और यहाँ पे एसएसडी लग गई थी। और ये जो एसएसडी है वो वर्क कर रही थी। मेरे को लग रहा था कि वर्क करेगी नहीं करेगी, तो मैंने कंसिस्टेंट की इसमें एसएसडी लगा के देखी तो ये वर्क कर रही थी। फिर फाइनली मैंने उनको रेडी करके दे दिया और क्लाइंट भी खुश हो गया कि मेरा पुराना जो लैपटॉप है वो फास्ट हो गया। अगर आप लोगों को भी ऐसी कुछ टिप्स वगैरह या चाहिए या रिपेयरिंग चाहिए तो मेरे से कॉन्टैक्ट करें।